बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी दुआ है कि आप सब लोग, हम सब खुश रहें, आबाद रहें। आज हम रेसिपी बनाने वाले हैं चिकन फ्राई की। तो चिकन को लेके उसके अंदर हमने कट लगाने, गहरे डीप डीप कट लगाने, लेकिन ऐसे कट भी नहीं लगाने कि हड्डी सा अलग हो जाए गोश्त। इस तरह पूरी चिकन को हमने कट लगा लिए। वैसे तो ये बेहतरीन तो गोल्डन चिकन में होता है, लेकिन चूँकि मेरे पास गोल्डन चिकन नहीं थी, सिर्फ पूरी चिकन थी, तो मैंने होल चिकन ले ली। अब उस चिकन में हमने डालना है चार चार पाँच हरी मिर्चें, 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 4-5 लहसुन के जवे। इनको हमने पीस लेना है। पीसने के बाद इसे हमने चिकन में शामिल किया। अच्छी तरह से हम इसको इसमें लगाएंगे चिकन को में। फिर इसमें हमने 1 टीस्पून चिकन रेड चिल्ली पाउडर और हाफ़ टी स्पून हमने सॉल्ट डाल दिया। सॉल्ट आप हस्बे ज़ायक़ा डाल सकते हैं, मिर्चें भी आप हस्बे ज़ायक़ा डाल सकते हैं। और तकरीबन हाफ़ कप जो है वो विनीगर का शामिल किया। ये विनीगर इसके अंदर हम शामिल कर देंगे। और चिकन को मिक्स कर देंगे सब चीज़ों में। और फिर इसके अंदर हम पानी भी डालेंगे ताकि चिकन हमारी डिप हो जाए। ये हमने पानी डाल दिया इसके अंदर। और अब हम इसको चिकन को ढक के फ्रिज में 4-5 घंटे के लिए रख देंगे। जैसे हमने शाम में बनानी है तो हम सुबह ये काम कर लें 10-11 बजे तक, तो फिर शाम को हमारी चिकन हमें अच्छी सी मिल जाएगी। फिर उसके बाद हमने जब चिकन निकालने के बाद उसका पानी हमने ज़ाया कर दिया और उसकी बोटियों को निकाल के उसमें हमने नमक, थोड़ा सा नमक डाला और काली मिर्च, ज़ीरा डाला और थोड़ी सी 2 चमचे तकरीबन दही के शामिल किए। और उसको अच्छी तरह हाथ से हमने मिला लिया। फिर हमने नॉर्मल आटा लिया जो कि हम जिसकी रोटी बनाते हैं, उस आटे में हमने पहले चिकन में उस आटे को लगाया। उसके बाद पानी में चिकन को डिप करेंगे। पानी में चिकन को डिप किया, फिर वापस आटे में हमने उसको लपेट दिया चिकन को। इस तरह हम अपनी पूरी चिकन जो है ना वो एक साइड में तैयार करके रख देंगे। पहले हमने आटे में उसको लपेटा, फिर उसके बाद उसको हमने पानी में डिप किया, फिर उसके बाद वापस हमने उसको आटे के अंदर चिकन को लगाया और उसके बाद हमने उसको एक साइड में रख दिया। अब हम इस चिकन को फ्राई करेंगे और इतनी देर तक हम इसको फ्राई करेंगे कि ये इसकी एक साइड जो है ना वो लाइट ब्राउन हो जाए, गोल्डन ब्राउन हो जाए। हमने इसको चमचा नहीं चलाना, क्योंकि अगर हमने इसका चमचा इसके अंदर लगाया तो वो फिर हमारी ख़राब हो जाएगी, इसकी शक्ल वो नहीं रहेगी, शक्ल अच्छी नहीं रहेगी। ये
ये हमारी चिकन ये फ्राई हो गई है, लाइट ब्राउन कलर की हो गई। इसको हमने अब एक प्लेट में निकाल लिया। अब जो हमारी बकिया चिकन बची हुई है उसको भी हमने आटे में डस्ट करके और उसको भी हमने फ्राई कर लेना है। जब ये हमारे ये पूरी चिकन फ्राई हो गई, जो पहले वाली चिकन थी उसको फिर हम दोबारा रीफ्राई करेंगे। और रीफ्राई करने के बाद जब हमने निकाली तो हमारी ये चिकन की ऐसी शक्ल हो गई। और ये बहुत मज़ेदार, इसके साथ हमने पुदीने का रायता बनाया, केचप बनाया और पन्ना की चटनी बनाई। बहुत ही मज़े की पन्ने की चटनी होती है कैरी की। मज़ेदार सी फ्राइड चिकन की रेसिपी तैयार हो चुकी है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर नहीं किया, प्लीज़ कीजिए। और फिर मिलते हैं नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।